तो दोस्तों आज हमारे पास गैर आजमाई हुई है सुपर एस स्प्लेंडर। इसमें क्या थी, सेल्फ की प्रॉब्लम आ रही थी। पहले इसका इग्निशन ऑन कर लेते हैं, उसके बाद में बाइक में सेल्फ लगा के देखते हैं। इसमें से दोस्तों कट कट की आवाज़ आ रही है, मैं थोड़ा आपको करीब से सुना दूं। आप ये सुन पा रहे होंगे दोस्तों, जो इसमें से आवाज़ आ रही है कट कट की आ रही है। ओनली जो इसकी रिले है वो काम कर रही है, जो इसका सेल्फ है वो काम नहीं कर रहा है। तो कैसे हो आप सब दोस्तों, मैं दुआ करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो इसके जो सेल्फ के कार्बन है दोस्तों वो ख़राब हो गए हैं। इसकी यही पहचान होती है, जब हम सेल्फ इस तरह से दबाते हैं इसमें से आवाज़ आती है ये, यानी कि जो हमारी रिले अच्छे से काम कर रही है, ये सेल्फ तक करंट भी पहुँचा रही है। जो हमारे इसके अंदर सेल्फ के अंदर कार्बन होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं। तो क्या हम अपना जो शेल्फ है इसको बाहर निकालते हैं, इसके अंदर खोल के देखते हैं दोस्तों आर्मेचर की प्रॉब्लम है या फिर इसके कार्बन खराब हो गए। तो जो भी है सब कुछ आपके सामने होगा। तो इसको पहले मैं सेल्फ निकाल लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखलाता हूँ। तो जो हमारी सुपर एस स्प्लेंडर का सेल्फ था ये हमने बाहर निकाल लिया और इसको ओपन करने के लिए यहाँ पे 7 mm के 2 बोल्ट दे रखे होते हैं दोस्तों ये साइड में। तो हम अपनी 7 नंबर की गोटी से इस सेल्फ को हम खोल लेते हैं। उसके बाद में इसमें जो भी प्रॉब्लम होगी, अगर इसके अंदर दोस्तों आर्मेचर की प्रॉब्लम होगी तो हम आर्मेचर डाल देंगे, और दोस्तों इसके अंदर कार्बन की प्रॉब्लम होगी तो हम कार्बन डाल देंगे। तो जल्दी से इसको खोल लेते हैं हम फटाफट, उसके बाद में आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल अकबर बाइक डॉक्टर पर पहली बार आएँ तो चैनल को प्लीज़ कर लेना सब्सक्राइब, क्योंकि दोस्तों सब्सक्राइब करना जो है बिल्कुल फ्री है। तो जो हमारा सेल्फ है वो ओपन हो चुका है। उसके बाद में इसको निकाल लेते हैं बाहर, इसका आर्मेचर भी बाहर निकाल लेते हैं और देखते हैं दोस्तों इसकी क्या कंडीशन है। तो आप ये देख पा रहे होंगे दोस्तों, इसकी जो कार्बन की कंडीशन है, ये एक जो कार्बन है दोस्तों बिल्कुल ही ख़त्म हो गया, जल गया है सारे का सारा। और एक जो कार्बन है जो इसमें बचा है, बाकी वो सिर्फ इतना सा ही ये कार्बन बचा है। मैं थोड़ा सा आपको करीब से दिखा दूं इस तरह से। और इसका जो कार्बन है ये जल गया है, और जो हमारा आर्मेचर है दोस्तों बिल्कुल ठीक है। तो इसकी साफ़ सफाई करते हैं और इसमें कार्बन लगाते हैं और आपको दिखला। तो दोस्तों जो हमारा सेल्फ के अंदर का मटेरियल था उसकी सारी की हमने साफ़ सफाई कर ली है, और जो इसका मटेरियल था कुछ इस तरह से हमने ये रख दिया है। ये आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, नए कार्बन है, ये इसकी वाशल है। कुछ वाशल इसमें दोस्तों फाइबर की भी होती हैं, कुछ वाशल इसमें लोहे के भी होती हैं। ये जो था हमने सारे का सारा साफ़ सफाई कर लिया है और अच्छे से रख लिया है। तो और इसका जो है कार्बन इसके अंदर फिट करते हैं जल्दी से, और उसके बाद में बाइक में लगाएंगे और आपको दिखलाएंगे। दोस्तों जो हमारी सुपर एस स्प्लेंडर का सेल्फ था ये कंप्लीट हो गया है, और इसको एक बार हम चेक कर लेते हैं, यानी कि जो हमारा सेल्फ है अच्छे से काम कर रहा है या नहीं। तो इसको अच्छे से हम अर्थिंग दे लेते हैं, और जो अपना पॉजिटिव वायर है इसको इस वाले कार्बन पे इसके अंदर लगा देते हैं कुछ इस तरह से, और बॉडी से दोस्तों यहाँ पे हम अटैच कर देते हैं। और जो हमारी अर्थिंग है ये हमने सेल्फ से अटैच कर दी है, और अपना सेल्फ का बटन दबा के देखते हैं सेल्फ चलता है या नहीं। तो आप सुन पा रहे होंगे दोस्तों जो हमारा सेल्फ अच्छे से काम कर रहा है। मैं थोड़ा करीब से दिखा दूं आपको। तो दोस्तों जो इसके अंदर प्रॉब्लम थी सेल्फ कार्बन की थी, तो दोस्तों इसके अंदर सेल्फ कार्बन की प्रॉब्लम थी, वो हमारी सोल्व हो गई। और इसके अंदर हम बाइक में लगा लेते हैं इसको जल्दी से आपको, और सेल्फ बाइक में सेल्फ लगा के दिखाते हैं। तो दोस्तों जो हमारी सुपर एस स्प्लेंडर गैराज में आई हुई थी उसका सेल्फ कंप्लीट हो गया, और कम्प्लीटली हमने चेक कर उर के सारा जो था अपनी बाइक के अंदर लगा दिया है। तो इसको हम चेक कर लेते हैं। पहले अपनी बाइक का जो है इग्निशन ऑन कर लेते हैं।
कि हमारी बाइक का इग्निशन ऑन हो गया, उसके बाद में सेल्फ लगाते हैं। सेल्फ तो आप ये सुन पा रहे होंगे दोस्तों, तो हमारी बाइक स्टार्ट हो गई है सेल्फ से ही। मैं एक बार और सुना दूँ इसकी आवाज़। तो दोस्तों अगर आपकी बाइक में कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ रही है, हम जैसे ही सेल्फ का बटन दबा रहे हैं और उसके अंदर से टिक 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 इस तरह से आवाज़ आ रही है, तो आप समझ लीजिएगा कि आपकी जो सेल्फ की रिले है वो बिल्कुल ठीक है, प्रॉपरली सेल्फ के अंदर कार्बन की प्रॉब्लम है। तो आप उसके अंदर कार्बन डला सकते हैं, जो दोस्तों ज़्यादा महंगे नहीं होते हैं। तो दोस्तों पहले इसका लगा लेते हैं साइड पैनल। और आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बता देना है। और दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर देना लाइक, और आप हमारे चैनल अकबर बाइक डॉक्टर पर दोस्तों ऐसे ही बने रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।